स्वस्ति नस्थारथो अरिचनेमिः
नो बृहस्पति नित्यं लक्ष्मीति गरुड़ध्वज मंगलं पुंडरीकाक्षो मंगलायतनो हरि सर्वमंगलमांगल्ये नित्यपुष्टां परिश्रेणि ईश्वरी सर्वभूतानां तामिहोपवये श्रियं ओम चंद्रस्य महापुण्यं पवित्रं पापनाशनं आपदाहरते नित्यं लक्ष्मी तिष्ठति सर्वदा लक्ष्मी तिष्ठति सर्वदा ओम પણ ખુશ હોવા જોઈએ કે અમારા હાથે આવું કામ થાય છે, અમારા હાથે આ સારું કામ થાય છે. યુવક પ્રાણાયામ શિબિર કરે છે, હમણાં પુસ્તક મેળો શરૂ, આટલી આ કામગીરી એ ગુરુદેવની પ્રેરણા કામ કરે છે, ગુરુદેવની પ્રેરણા કામ કરે છે. હવે જરૂર પડતી જાય એમાં વિસ્તાર થતો જાય છે. જે યુગને યજ્ઞ કરવા મોરબી સુધારો કરી અને અહીં સુધી પહોંચી ગયા છે. જપ યજ્ઞ, દીપ યજ્ઞ, સ્વાધ્યાય કેન્દ્રો ચાલે છે, ભારતીય સંસ્કૃતિ જ્ઞાન કસોટી, પ્રદૂષણ બીજા ફેલાવે નથી રહી શકતો સાસુ અને વહુના અહમને કારણે, અને એ ચારેયને સુધારી દે છે કરે છે. અહીં સુધી પહોંચ્યા છીએ. હવે હું ઉપસ્થિત મહાનુભાવોને વિનંતી કરું કે આવો આપના વ્રત હસ્તે. ॐ अग्निर्ज्योति ज्योतिर्ग्नि स्वाहा सूर्यो ज्योति ज्योति सूर्य स्वाहा अग्निरवर्चो ज्योतिरवर्च स्वाहा सूर्यो वर्चो ज्योतिवर्च स्वाहा ज्योति सूर्य सूर्य ज्योति स्वाहा ॐ भूर्भुवस्वः दिवसः धीताय नमः. સંભવ નથી. સમાજની જે મૂળ માન્યતાઓ, પ્રથા પરંપરાઓ, રૂઢિવાદિતાઓ, આ બધું જે જડ કરી ગઈ હતી સમાજને, એને દૂર કરવા માટે થઈ અને એક નવી વિચારધારા, નવું ચેતન, નવી દિશા આપવા માટે થઈ અને આવા ઠેર ઠેર શક્તિ કેન્દ્રો, ચેતના કેન્દ્રો, શક્તિપીઠોનું નિર્માણ થયેલું છે. અમારા ગુરુજી કહેતા હતા કે મંદિરો ખાલી આરતી ફેરવવા માટે નથી, આ જન જાગૃતિના ક્રાંતિના કેન્દ્રો છે. અને એ ક્રાંતિના કેન્દ્રમાં એક કેન્દ્રની સ્થાપના આજે અહીંયા આપણે ચેતના કેન્દ્રના રૂપે થઈ ગઈ છે. એ ચેતના કેન્દ્રનું ઉદ્ઘાટન કરવા આપણા દરેકની વચ્ચે શાંતિકુંજ હરિદ્વાર, જે ગાયત્રી પરિવારનું મુખ્યાલય મેં તમને કીધું છે, અને પંડિત શ્રી રામ શર્મા આચાર્યજી જેઓ ગાયત્રીના પ્રખર ઉપાસક હતા, 24 વર્ષ સુધી એમણે ગાયને જવ ખવડાવી અને પોદળામાંથી જે જવ નીકળ્યું અને રોટલી કરી અને છાશ પી અને રોજની ઓછામાં ઓછી 66 માળા એવી રીતે સતત 24 વર્ષ સુધી અનુષ્ઠાન કર્યું. અને કહે છે કે ગાયત્રીથી બધું સંભવ છે. ગાયત્રી જ્ઞાનની દેવી છે. ગાયત્રી ધન સંપદા ઐશ્વર્ય તમારે જે પણ જોઈએ છે બધું તમને મળે છે. તો આપણે પરમ પૂજ્ય ગુરુદેવે એ ગાયત્રીનું અવતરણ યુગ શક્તિના રૂપમાં કર્યું, લોકોના ચિંતન ચરિત્ર વ્યવહાર બદલાય એ રૂપે કર્યું, અને જ્ઞાનની દેવીના રૂપમાં અવતરણ કર્યું. અને ગુરુજીએ લોકોને સિદ્ધ કરી દેખાડ્યું કે પોતે ખાલી 4 ક્લાસ સુધી ભણેલા હતા પણ એ ગાયત્રીના માધ્યમ એમણે ગાયત્રીના માધ્યમથી 3200થી વધારે પુસ્તકો લખ્યા. જ્ઞાનનું અવતરણ એની અંદર થયું અને એમના પુસ્તકો આજે જે ભણે ગણેલા લોકો વાંચે છે તો એને એમ થાય છે કે જે સાયન્સે નથી લખ્યું એ આ મહાપુરુષે લખી દીધું છે. તો કહે છે કે જ્ઞાનની કોઈ સીમા હોતી નથી અને ભગવાનનું અનંત જ્ઞાન છે, પણ એ અનંત જ્ઞાનની સાથે પોતાને જોડવા માટેનું જે એક માધ્યમ છે એ પરમ પૂજ્ય ગુરુદેવે પોતાના જીવનને પ્રયોગશાળા કરી અને સમાજને દેખાડ્યું. તો એવા એક મહાન તપસ્વી, એક વિચારક, એક ક્રાંતિકારી, એક યુગ સૃજેતા, એક યુગ દ્રષ્ટા કે જેના સમગ્ર વિચાર ક્રાંતિની યોજના લઈને ચાલેલા હતા, એવા પંડિત શ્રી રામ શર્મા આચાર્યજી જેમણે ગાયત્રી પરિવારની સ્થાપના કરી, અને એમની સૌથી નિકટ રહેવાનો જો કોઈને મોકો મળ્યો હોય તો આપણી વચ્ચે એક મહાન વિભૂતિ છે, પરમ શ્રદ્ધેય વીરેશ્વર ઉપાધ્યાયજી ભાઈ સાહેબ, જેઓ 1958 પહેલાંથી ગાયત્રી પરિવારમાં ગુરુજીની સાથે જોડાઈ ગયેલા હતા. પોતે એન્જિનિયર છે. 58 પહેલાં મધ્યપ્રદેશમાં એ પોતે ઇલેક્ટ્રિકલ એન્જિનિયરના રૂપમાં એમણે પોતે સેવાઓ આપેલી હતી.
પણ કહે છે ને કે ગુરુ અંદર એક ભૂખ હોય છે માણસને, એક કઈક ખોજ હોય છે, અને ગુરુના એક આવાહનથી એમણે કીધું કે તારે આ બધી નોકરીને પ્રેત પ્રજનન માટે તારો જન્મ નથી થયો, તું આ સમાજ માટે મારે તારું કામ છે. અને આમની જેવા એવા કેટલી વિભૂતિઓ અત્યારે શાંતિકુંજમાં કમસે કમ 500 પરિવાર છે આમની જેવા, જે પોતાના નોકરી ધંધા બધું છોડી અને સારા સારા વેપાર ઉદ્યોગ છોડીને સમાજ માટે થઈ બુદ્ધિજીવી વર્ગ સમર્પિત થઈ ગયો છે. અને આખા દેશ વિશ્વમાં આપણી ભારતીય સંસ્કૃતિ, ઋષિ સંસ્કૃતિ એને જન જન સુધી પહોંચાડવાનું કામ ચાલી રહ્યું છે. જો આ સંસ્કૃતિ લુપ્ત થઈ જાત તો માનવતાનું શું થયું હોત એ કહી ન શકત. આપણા સંસ્કારો જો લુપ્ત થઈ ગયા હોત તો આજે ઘર પરિવારમાં આપણે પશુઓ જેવો વ્યવહાર કરતા હોત. પણ એને બચાવવા માટે થઈને ભગવાન કોઈક ને કોઈક એક દૂતને આ ધરતી પર મોકલે છે, અને એ એના પ્રતિનિધિ રૂપે પંડિત શ્રી રામ શર્મા આચાર્યજી આવ્યા. અને એમની સાથે કહે છે કે રામકૃષ્ણ પરમહંસની સાથે વિવેકાનંદ આજે પૂરી દુનિયામાં અમર થઈ ગયા, દરેક લોકો ઓળખે છે. જે સમર્થ ગુરુ હોય છે એનો સમર્થ શિષ્ય જે હોય છે એ એના કાર્યોને આગળ વધારે છે. તો ગુરુજીના આવા પ્રખર અનેક શિષ્યો છે. આપ સર્વે પણ જે ગાયત્રી પરિવાર સાથે જોડાયેલા છે, નથી જોડાયેલા, જે સમાજનું કામ કરે છે, એ દરેક વિચાર ક્રાંતિના કાર્યક્રમની અંતર્ગત છે. એ પણ એવા પ્રખર શિષ્યો છે. તો આપણા દરેકનું સૌભાગ્ય છે. એ પોતે બહુમુખી ધની પ્રતિભાના ધની છે. એમને તમે એક વક્તાના રૂપે એટલું ગજબનું ચિંતન, હું તો જ્યારે જ્યારે સાંભળું છું, તમે કોઈ પણ ટોપિક ગમે ત્યારે આપી દો એટ રેન્ડમ, એ કરી શકે છે. એ બુદ્ધિજીવી વર્ગ હોય કે ડૉક્ટર હોય કે વૈજ્ઞાનિક હોય કે સાધકોનો વર્ગ હોય કે ભાવનાશીલ વર્ગ હોય, એ દરેકે દરેક વર્ગને એના રૂપે અનુકૂળ માર્ગદર્શન આપે છે. પોતે લેખક છે, પોતે સંસ્કૃતના વિદ્વાન છે, અને એની સાથે એટલું જ નહીં, દુનિયાની કોઈ પણ વિધા એવી નથી, કોઈ પણ સમસ્યાને કોઈ પ્રશ્ન એવો નથી જેના જવાબ એમની પાસે ન હોય. તો અમારા મિશનમાં તો એમને ચાલતા ફરતા એક એન્સાયક્લોપીડિયા ગ્રંથ કહેવાય ને, એવો અદ્ભુત અદ્ભુત વ્યક્તિત્વ આપણી વચ્ચે છે. તો હું વધારે સમય નહીં લેતા પરમ શ્રદ્ધેય વીરેશ્વર ભાઈ સાહેબને હું વિનંતી કરીશ કે આજે આ ચેતના કેન્દ્રનું ઉદ્ઘાટન થયું છે એ પ્રસંગે અહીંના ગણમાન્ય વ્યક્તિઓ, ભાવનાશીલ ભાઈઓ બહેનો બિરાજમાન છે. તો પરમ પૂજ્ય ગુરુદેવની યોજના શું છે, ચેતના કેન્દ્રની યોજના શું છે, હિન્દીમાં બોલશે, કદાચ થોડું ક્લિષ્ટ લાગશે તો હું તમને પાછળથી એ જે કહેશે થોડું સમજાવીશ. પણ અત્યારે આપણે એમનો લાભ લઈએ. હું વધારે સમય ન લેતા એમને સાદર આમંત્રિત કરું છું. प्रायति मन साथ साथ बोलेंगे, भाव ये करेंगे कि ये चेतना केंद्र की शुरुआत हुई है ये ऋषि के उद्देश्य के हिसाब से फलित हो और इस पूरे क्षेत्र में एक ऐसी सांस्कृतिक चेतना फैले कि लोग ये महसूस करें कि यहाँ वास्तव में देवता तुल्य मनुष्य रहते हैं, ऐसा भाव करते हुए गायत्री मंत्र एक साथ एक सर ओम भो સવિતર્દુરિતાનિ પરાશુભ યદ્ભદ્રં તન્નાશુભ ઓમ શાંતિ શાંતિ શાંતિ. સન્માનીય મંચ, વિશેષ રૂપે આમંત્રિત અમારે યહાં કે માન્યગણ દેવીઓ ભાઈઓ, યે જો ચેતના કેન્દ્ર સ્થાપિત હુઆ હૈ, ગાયત્રી શક્તિપીઠો કી જો બની હૈ શૃંખલા, ઇસકી છે એક બહુ બડી યોજના હૈ, ભગવાન કી યોજના હૈ. યોગી શ્રી અરવિંદજી ને લિખા હૈ કે જબ ધરતી બનતી બની તભી વિભિન્ન ભૂભાગો કા ભાગ્ય ભી બન જાતા હૈ, કિસ ક્ષેત્ર કો ક્યા કરના હૈ. તો ઇસ ધરતી કે સૃજન કે સાથ હી ભારત કો પૂરી દુનિયા કે લીએ એક આધ્યાત્મિક માર્ગદર્શક ગુરુ કી ભૂમિકા નિભાને કા નિર્ધારણ હૈ, યે ભારત કી નિયતિ હૈ. ઓર ભગવાન જો બનાતા હૈ ઉસકો જિમ્મેદારી દેતા હૈ તો ઉસકી ક્ષમતા ભી દેતા હૈ, ઉસકી શક્તિ ભી દેતા હૈ.
नाक को बनाया तो सुनने की क्षमता उसे दी है, आँख को बनाया तो देखने की क्षमता उसे दी है, पानी बनाई है तो बोलने की क्षमता दी है, किसी को व्यापारी बनाता उसे व्यापार करने की क्षमता दी है। अभी हम जिन भाई के यहाँ रुके हैं, मामा जी नाम से प्रसिद्ध हैं, सामान्य शिक्षक थे, तो अंदर से व्यापार की उमंग उठी और व्यापार करते करते आज 6 फैक्ट्रियाँ खड़ी हो गई। वो क्षमता है, अगर आप अपने अंदर की क्षमता को पहचानें और उसे विकसित करें। ऐसे बहुत से उदाहरण हैं। महागुरुदेव ने जब मुझे 67 में बुलाया तो युग निर्माण विद्यालय की शुरुआत की थी और कहा था वीरेश्वर में एक नया प्रयोग कर रहा हूँ, अभी जितने लोग सेवी होते हैं वो भिक्षा जीवी चंदा पे काम करते हैं, चंदे से गुजारा करते हैं, मैं लोक सेवियों की एक ऐसी पीढ़ी देना चाहता हूँ जो भिक्षा जीवी ना हो, उद्योग जीवी हो, अपने उद्योग की क्षमता से अपना करें और उद्योग की जितना समय बचा करके फिर समाज के हित में लगा दें। तो हर व्यक्ति में ये चीज़ आ जाए, उसमें भी एक बालक सामान्य शिक्षक या पटवारी का लड़का था, मैट्रिक या अपने इंटरमीडिएट तक पढ़ा, उसने जीरो से काम, उसने कहा मैं शिवान जी में तो कुछ व्यवसाय करूंगा, तो वहाँ बताते स्याही बनाना ये करना, तो उसे ले गए दिल्ली के मार्केट दिखाया, उसने काम थोड़ा किया, फिर बनाया, फिर ट्रेडिंग शुरू किया, फिर ट्रेडिंग करते करते उसे लगा राजस्थान का था कि यहाँ पर रिग मशीन की गुंजाइश से पैसे हो गए, तो रिग खरीद ली लोन ले करके, रिग से बोरिंग करते हुए अगर ब्लास्टिंग की जरूरत पड़े तो एक्सप्लोजिव खरीद लिए, उसका व्यापार शुरू कर दिया। आज वो भारत का नहीं एशिया का सबसे बड़ा एक्सप्लोजिव बनाने वाला बन गया। क्षमता को पहचानने की जरूरत है। उसका नाम है सत्यनारायण दोवाल और आज भी वो स्वयं सेवक है। पूरी फैक्ट्री के भाई दोनों भाइयों को बड़े भाई साहब छोटे भाई साहब कहते हैं, ड्राइवर क्या भाई साहब बुलाने जा रहे हैं, वो तो गुर्दे का एक है कर रहा है अपना काम। ये अपने मिलिट्री के लिए जो मोस्ट रजिस्टर्ड आइटम है जो बाहर से खरीदे जाते थे, मिसाइल्स में आने वाला एक्सप्लोसिव और ब्लास्ट करने वाला वार हेड, वो सब मिलिट्री के लिए बना है। बता रहा हूँ कि क्षमता मनुष्य में है। आदमी समझता है कि मैं कर सकता हूँ तो कर लेता है। गांधी जी वकालत करने गए थे लेकिन उनको लगा मैं कुछ समय करता हूँ तो अपनी क्षमता विकसित कर दी जाती है। और गुरुदेव ने इस बात को फिर से आदमी को जगाया है, चेतना के मतलब चेतना को जागरण। गुरुदेव अमृत वचन में कहते हैं मनुष्य को अगर सर्वश्रेष्ठ प्राणी कहा गया है तो शारीरिक क्षमता में तो बहुत से प्राणी हमसे आगे हैं। क्यों सर, हाथी की बात छोड़ दो, चींटी के सामने भी ताकत में हम छोटे पड़ जाएंगे। चींटी अपने से दो गुने जानवर को पकड़ के घसीट के ले जाती है दीवार चढ़, किसमें इतनी ताकत, और पता नहीं कहाँ से उसे खबर मिल जाती है जरा से दाने चीनी के पड़े और जाने कहाँ से पहुंच गई। उनमें क्षमताएं हैं समझे, बाज की दृष्टि वो सब अलग अलग चीजें हैं, लेकिन मनुष्य का जो स्तर है उसका चेतना का स्तर है कैसा है, और जितने प्राणी हैं उनका चेतना नियति से बंधी हुई है, वो यही करेगा। गाय कभी मांसाहारी नहीं होगी और शेर शाकाहारी नहीं होगा, बंधा हुआ है। और जंगल का राजा भले कहलाए, रहेगा खोजेगा अपने रहने के लिए गुफा, कोई मकान क्या महल तो क्या मकान भी नहीं बना सकता वो जंगल का राजा, लेकिन हमारे यहाँ मजदूर भी बनाता है। तो ये है कि मनुष्य को एक क्षमता दी है कि उसकी चेतना का स्तर ऐसा दिया है कि वो अपने संकल्प से कहीं भी जा सकता है, नीचे भी और ऊपर भी। आपने वो देखे होंगे कि अगर मनुष्य पशु बनना चाहे तो ऐसा पशु बन जाता है कि पशु भी शर्मा जाए। आजकल मनुष्य में जो पशुता आ गई उसको लेकर किसी ने व्यंग लिखा था कि जानवरों की मीटिंग हो रही है और एक प्रस्ताव पास कर रहे हैं कि मनुष्य से कहो कि हमें बदनाम ना करें। पशु क्या रहे मनुष्य में करो कि हमको बदनाम ना करें। गाली में किसी को भी कुत्ता कहता है, अरे हमारी जैसी वफादारी किसी के पास हो तो, हमारे जैसे सूंघने की शक्ति किसी के पास हो तो,
ये इंसान हमको बदनाम कर रहा है, बता क्या बोला क्या आने किया, सबने सब कहना शुरू किया कि इंसान को कब अकल आएगी, वो तो डरता है हमको भी बदनाम करता है। अगर पशुता पे जाए तो पशु भी शर्मा जाए, और देवता बनने पर जाए तो देवता भी छोटा हो जाए, संकल्प करे तो निराकार भगवान को साकार होके आना पड़े। यह है चेतना का स्तर। तो क्या हो गए, हम अपने चेतना को भूल, पदार्थ को पहचानने की सुदृष्टि हमारी मजबूत होती गई और हमने पदार्थ को पहचाना, उबरा नहीं है, बहुत अच्छी बात है। मैं धीरे धीरे बोल रहा हूं और आप तक आवाज सब तक पहुंच रही है, किसका कमाल है, पदार्थ विज्ञान का। ये छोटी सी चिलम जैसी लगी हुई है, पता नहीं, एक छोटा सा सर्किट है इसमें, एम्पलीफायर के थ्रू जा रहा है और वो लकड़ी का बना हुआ डब्बा इतने जोर से बोल रहा है, मतलब पदार्थ में क्षमता है, मनुष्य ने खोज ली, मनुष्य में क्षमता है, वो कुछ भी खोज सकता है। वो प्रकृति के अंदर जो चल रहा है उसका वो कारण खोज ले, और वो कारण नहीं खोज पाते आज तो उसका प्रतिक्रिया देखते हैं। कोयल कैसी अच्छी कूकती है, वाह मजा आ गया। अब उसने देखा ये कैसे कूकती है, तो देखा खास तरह से एक नली में से श्वास निकलती है, उससे आवाज आ जाती है। कोई एक सुर में कूकती है, उसने उससे बांसुरी बना ली, उसमें सब स्वर चल रहे, सिद्धांत पकड़ लिया ना, वो हर चीज में देख रहा है। तार बांधा होगा किसी के लिए और उसने देखा हाथ लगा तो झंड बोला, अरे इसमें साउंड निकलती है, तो वॉयलिन से लेके गिटार से लेके सारंगी ले तमाम बना दी। वो सिद्धांत पकड़ लेता, इसके पीछे है क्या, व्हाट इज द कॉज बिहाइंड इट। और तो और उसने ईश्वर को खोज लिया। इतनी सुंदर प्रकृति बनी है, इतना सुंदर, इतना विविधतापूर्ण, और हर कुछ डिसिप्लिन, तो डिसिप्लिन करने वाला कौन है, एंड ही फाउंड इट। एक बहुत बड़े वैज्ञानिक थे, उन्होंने कहा आपके जीवन में आपने बहुत शोध, अंतिम शोध क्या हुआ, अंतिम शोध गॉड, हमारी शोध है ये, और नहीं खोज पाए भगवान है तो। अरे न्यूटन ने पेड़ से फल गिरता हुआ देखा, सबने देखा, लेकिन उसके अंदर की चेतना बोली, गुरुदेव ने एक लेख लिखा था, हमारी चमत्कारी अंतः चेतना, हमारी अंतः चेतना के चमत्कार, जितने वैज्ञानिक हुए हैं सब उसी अंतः चेतना के उस पर हुए। अब उसकी चेतना ने कहा देख देख फल गिर रहा है, तो गिरता ही है क्या, उड़ता है क्या, अरे तो ये तो देख ऊपर क्यों नहीं गया, स्पेस तो ऊपर भी है। अब उसने अंदर दिया, उसने खोजना शुरू किया और लॉ ऑफ ग्रेविटी खोज निकाली, ग्रेविटेशन वाज देयर, गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत था, लेकिन हमने उसे पहचान लिया तो आज हम उसका लाभ उठा रहे हैं। हम कैलकुलेट कर रहे हैं कि इस ग्रेविटी को पार करने के लिए कितनी ताकत लगा के भेजना पड़ेगा, हमने कैलकुलेट कर लिया, सब देखा, सबने देखा है, पानी उबल रहा है उस पर ढक्कन रखा, फट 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 बोल रहा है। जेम्स वॉट ने देखा, अरे यार ये तो वजन उठा रही है, तस्तरी का वजन उठा रही है, उस पर कुछ और रख दिया वो भी उठा दिया, अरे उसमें इतनी ताकत है, कैसे आती है, कहीं कंप्रेस होने से, बाहर बिखरने मत दो, स्टीम इंजन बन गया। बात छोटी सी थी लेकिन उसकी ताकत का स्रोत खोज लिया, और ये हाउ इट वर्क्स, ये काम कैसे करती है, तो पता उसको नियंत्रण में रखना पड़ता है। गुरुदेव कहते हैं चेतना की बड़ी शक्ति है, नियंत्रण में रखना पड़ता है, इंद्रियों में बड़ी शक्ति है, नियंत्रण में रखना पड़ता है, नियंत्रण के बाहर हुई तो एक्सीडेंट हो जाएगा। आजकल बिजली सब काम कर रही है, क्यों सर, जरूरत पड़े तो पंखा भी हल देती है, जरूरत पड़े तो गर्मी भी देती है, जरूरत पड़े तो ठंडक भी दे देती है, जरूरत तो फैक्ट्री भी चला देती है, सब काम कर रही है, जब तक वो अनुशासन में बंधी है। और फैक्ट्री में बिजली फैल गई तो तौबा तौबा, जान के लारे पड़ जाए। जो शक्ति की धारा जब तक नियंत्रित है, अनुशासित है, तभी तक कल्याणकारी है। इसलिए भगवान ने जितनी शक्तियां बनाई हैं सबका नियंत्रण भी बनाया, और अगर हमको शक्तियां दी हैं तो उसने नियंत्रण करने की क्षमता हमें भी दी है,
लेकिन हम उसे यूज नहीं करते हैं। और फिर कहते हैं क्यों भैया पेट क्यों खराब हो गया? अरे क्या बताएं यार, वो हलाने के गए थे, उनने आग्रह किया और हमने ज़्यादा खा लिया। अरे क्यों खा लिया? ज़्यादा नहीं पेट भर रहा है? पेट तो भर रहा था, बोल भी रहा था कि मैं भर गया हूँ, लेकिन जीव नहीं मानी। अरे जीव नहीं मानी तो जीव तेरी मौसी लगती है, तेरी बॉस है, अरे तेरी सेविका है। जितनी इंद्रियां हैं हमारी सेवक हैं, सेवक को नियंत्रण में रखो। आप इतनी बड़ी फैक्ट्रियां चलाते हो, अगर आपके नौकर के कहे में आप चलो तो चल गई फैक्ट्री। वो साहब नौकर नहीं मानता, काम तो वही करता है, कमाई तो वो मानता नहीं है, बस गड़बड़ बट्टा। इंद्रियां काम करती हैं लेकिन ये हमारे कर्मचारी हैं, इनको नियंत्रण में करना हमें आना चाहिए। मन को सहसाब रखने वाला मुनीम है, वो मुनीम जी नहीं मानते, हिसाब ही नहीं रखते, उल्टा है तो उल्टे चल देते हैं, सीधा तो सीधा चलते। मन यही तो कर रहा है ना, क्योंकि यार आपने तो ठीक का उपाध्याय, ये है तो बात बुरी, लेकिन वो मन नहीं मान। अच्छी बात है, अच्छे सेठ हो तुम, मुनीम के कहीं भी बैठ जाते हैं, गलत बात है। तो हमारे पास चेतना का स्तर वो है कि वी कैन कंट्रोल एवरीथिंग, जो हमारी निगाह में आए हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं। हमने बैल को भी कंट्रोल किया, हमने ऊंट को भी कंट्रोल किया, हमने हाथी को भी कंट्रोल किया। अरे क्या है, ऊंट को बैल को नकेल लगती है, हाथी को तो नकेल भी नहीं लगा सकते। एक छोटे से अंकुश से उसे भी कंट्रोल करने की विधि निकाल ली। अरे इतने इतने बड़े प्राणियों को, समर्थ लोगों को तू कंट्रोल करता है, तो अपने अंदर वाले को कंट्रोल नहीं करता भाई, ये क्या दिक्कत? कोशिश की थी हुआ नहीं था। अच्छा कोशिश की थी हुआ नहीं था, अच्छा तो जरा देख, तू भगवान की तरफ देख, उसने चांद तारे बनाए, इतने बड़ा आकाश गंगा है, उसके नियंत्रण की कोई बाहर है? नहीं, वो तो नहीं है, तो उससे सीख, भगवान से सीख ले। अरे यार तू है कौन? भगवान नहीं बनाया ना, भगवान का ही बेटा है ना, तो बेटा बाप से नहीं सीखा तो कैसे सीखेगा? भगवान को दूर का क्यों मान लिया? He is the great creator as well, great controller as well. उसने जितना अद्भुत क्रिएट किया उतने बड़ा नियंत्रण नियंत्रक भी है वो, तो सीख लो ना जिसने आपको बनाया। उसने आपको क्षमता दी है, अगर एनर्जी दी है, अगर आपको एबिलिटी दी है, तो उसको कंट्रोल करने की शक्ति भी दी है। और उसको कंट्रोल करने की शक्ति जो है कहां से आती? बस उसी का नाम है साधना, भगवान से सीखने का नाम है उपासना। उसके पास बैठ तो जैसी संगति बैठिए तैसो ही गुण दीन, जैसी संगत में बैठोगे हो जाएगा। तो भगवान के साथ संगति कैसे करें? कहाँ जाए भगवान से? अच्छा बताओ, ईश्वर से संगति करना है तो क्या करें? सूर्य से संगति करना है तो क्या करें? अच्छा चलो, सूर्य से संगति करना हो तो क्या करें? कुछ मत करो, तुमने अपने ऊपर जो अपना आवरण खोल रखा है उसको हटा दो, तो सूर्य आपके ऊपर, चाहे आपने शोभा के लिए बनाया हो चाहे ज्यादा दूर है, आप आवरण में है, आपे किया हुआ आवरण है, उस आवरण से बाहर जाइए तो सूर्य तो है। सूर्य कितनी ऊर्जा उड़ेल रहा है पता है? सूर्य जितनी ऊर्जा एमिट करता है, जितनी एनर्जी एमिट करता है, उसका 200 करोड़वां हिस्सा तो धरती के हिस्से में आता है, पूरी धरती के। कितनी एनर्जी दे रहा है वो, है तो लो और फिर लगा लो, लगाए सोलर पैनल अपने अपने हाथ, वो भी काम कर देगा। उसकी एनर्जी को लेके इस्तेमाल करना आना चाहिए। तो पास बैठने से मिलता है उसको उपासना का, उपमाने निकट, ईश्वर के निकट बैठो। तो कहां जाए? कहीं मत जाओ, गायत्री मंत्र सूत्र देता है, तुम याद कर लो क्या है। ओम रूप परमात्मा कहाँ रहता है? भूर्भुवः स्वः सब तरफ रहता, भूर्भुवः स्वः तीनों में व्याप्त है।
आप उसके बाहर तो नहीं हो तो कोई दिक्कत नहीं है। क्यों सर, हम अपना ट्रांजिस्टर कहाँ बजाएं? अरे तुम ट्रांसमिशन की लिमिट में हो, जिस एरिया को उसमें हो तो कहीं भी तुम बैठो, यहाँ बैठो वहाँ बैठो, तुम्हारा अगर तुम्हें ट्यूनिंग करना आता है तुम्हारा ट्रांजिस्टर चलेगा। तो हम कहीं भी हैं, हम तो उसके एरिया में है ना, भूर्भुव स्वः ही है ना। तो फिर क्या करें, अपने भीतर का जो सर्किट है ना, ट्यूनिंग सर्किट, उसको ठीक कर लो। जब ट्यूनिंग नहीं आती है तो ढर खत्म हो गया, क्योंकि ट्यूनिंग नहीं आता। और हम ट्यूनिंग तो अपनी ठीक करते नहीं और कहते हैं ट्रांसमिशन ठीक करो, ट्रांसमिशन तो ठीक है, रिसीविंग ठीक कर लो, है ना। गालिब ने बड़ा अच्छा शेर लिखा था, हम तो जिंदगी भर गालिब मुगालते नहीं रहे, दाग चेहरे पर रहा और आईना पहुंचते रहे। हमारे चेहरे पर दाग था, ये आईना खराब है, आईना ठीक नहीं दिखा, जिंदगी भर इसी मुगालते में रहते। अरे मुंह पे भी हाथ फिर लो भाई, लो लो ना, क्या दिक्कत है। तो मेरे कहने का मतलब है कि अपना ट्यूनिंग सर्किट ठीक करिए, इस ट्यूनिंग सर्किट को सेट करने का ही काम तो भगवान के पास बैठिए। कैसे करें, अच्छा देखिए, ये बहुत कठिन नहीं है अध्यात्म। अध्यात्म लोगों ने बहुत कर दिया, गुरुदेव ने एक ही काम किया है। हम अध्यात्म जीवन में लाना चाहते हैं, इसलिए हम वैज्ञानिक और व्यवहारिक अध्यात्म सिखाएंगे। इट शुड बी रेशनल, अंधविश्वास नहीं है, ये विज्ञान है। हम अध्यात्म विज्ञान की तरह प्रस्तुत करते हैं। और व्यवहारिक वैज्ञानिक तो है, लेकिन अब भाई वो हम कैसे बना लें, हम तो टावर नहीं बना सकते, कठिन है ना। नहीं, हम उसकी बात नहीं करते, हम तो आपके अंदर उसी की उसको व्यवहारिक अध्यात्म कहा है, वो आप कर सकते हैं। तो भगवान की बात सुननी है ना, अच्छा तो पहले अब आप हमारे यहाँ सुनने आए तो अपने को खाली करके आए, क्यों सर? अरे जो कुछ भी हो, आज तो जाना है, सुनना है, आप खाली करके आए बैठे, और फिर यहाँ बैठ के भी फिर आप एक काम और कर रहे हैं, आप नहीं बोल रहे, मैं माइक पे बोल रहा हूँ, लेकिन आपने काना फूसी भी शुरू कर दी तो फिर मेरी बात समझ में नहीं आई, ठीक कह रहा हूँ ना। आप आपस में काना फूसी भी शुरू कर दें तो आपको मेरी बात समझ में नहीं आने। तो ईश्वर तो बोल रहा है, हम अपने आप से काना फूसी करते रहते हैं, ऐसा क्यों होगा, ये क्यों नहीं होगा, भगवान ने ऐसा क्यों नहीं किया, ये कैसे नहीं हो जाता। अरे शांत होके बैठ जाओ ना, चुप होके बैठ जाओ, उसकी आवाज शुरू हो जाएगी, दैट इज देयर। तुम बाहर का डिस्टर्बेंस बंद कर दो, अंदर का खुल जाए। गीता आपने बहुत बड़े पढ़ी होगी, पढ़ते होंगे, उसमें भी आया है, अर्जुन बोलता रहा, कृष्ण चुप रहे, और जब उसने कहा शाजिमाम ताम प्रपन्नम, आप मुझे उपदेश करिए, मैं आपका शिष्य हूं, और चुप हो गया, कृष्ण शुरू हो गए, पूरी गीता आ गई। अरे वो तो योगीराज है ना, वो तो लोगों से जुड़ना जानता है, योग बिठाना जानता है, किससे क्या किससे कैसा बिठाना वो जानता है, इस बात को आपके साथ भी बिठा लेगा। आप अपनी बात कह करके अरे मन खाली कर लो, मन कैसे खाली कर, मन में बहुत चीजें भरी है, रह लो। और लोग कह देते हैं अरे साहब कामना मुक्त होके बैठ जाओ, अरे कामना मुक्त कैसे हो जाए, तो जीवन मुक्त ही ना हो जाए। अच्छा तो कामना मुक्त होने के लिए भगवान के पास बैठो, आप समझ में आ रही है, व्यवहारिक अध्यात्म, भगवान के पास बैठ जाओ और ये मान लो कि ये हमारा हमसे ज्यादा हमारा हित समझता है, क्यों सर, ठीक है ना, भगवान हमसे ज्यादा हमारा हित समझता है, और समर्थ तो है ही, और ज्ञानी तो हमसे ज्यादा है ही, जो हमारा हित समझता है और ज्ञानी है और समर्थ है वो तो हमसे कुछ बेहतर ही करेगा। तो फिर क्या करो, उसके सामने बैठो और बता दो हमारे अंदर ये चिंताएं चल रही हैं प्रभु, चाहे तुम्हें माता चाहे पिता, तुम्हें भी चाहे माँ के रूप में चाहे पिता के रूप में, जैसे भी मान लो, लेकिन है वो भूर हुआ स्वतः, सब जगह बैठे
ये मान के चलना। याद करने के लिए प्रतीक रख लिया तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। मन हमारा वो है ना स्थूल, तो जब तक स्थूल तो स्थूल के आधार से आप, कोई दिक्कत नहीं, कोई चिन्ह रख लीजिए, कोई प्रतीक रख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, दीपक रख लीजिए, निराकार रख लीजिए, साकार, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन फिर उसको ये मान करिए कि हमसे, हमारा हितैषी, हमसे ज़्यादा हित समझने वाला, हमसे ज़्यादा बुद्धिमान, हमसे ज़्यादा समर्थ, उसके पास हम बैठ गए। अब कह दो यही तो हमारी चिंताएं और ये हमारे अंदर कामनाएं हैं और ये हम संभावनाएं दिख रहे हैं, जो फलित हो जाए तो बड़ा अच्छा, ठीक है, और कुछ नहीं है सर। तो अब ये आपके पास रख दी, अब आपको जो हमने, हमारे पास था सो हमने आपको दे दिया, अब आपको जो देना हो आप हमें दे दो, बहुत बहुत आसान है। हमने, हमारे अंदर था, आपके सामने बोल दिया, अब हम चुप हैं, अब आप देखो जे विधि हो नाथ हित मोदा यसे आत्मशितम ब्रूहितन में, जिससे मेरा भला हो वो मुझे बता दो, ये कह के चुप हो जाए। बात बन जाएगी, इतना तो सब कर ही सकते हैं। नियमित रहो और प्रगतिशील रहो, शुरुआत कर दो थोड़े से, स्वल्प आरंभ क्षेम कर, थोड़े से शुरुआत कर लो, इतना ठीक है। एक्सरसाइज शुरू करना है, ठीक है, कुछ दिनों जा करके जिमनेशियम में लोगों करते हुए देखेंगे, देखते देखते उत्साह आ जाएगा। खेल के मैदान में आदि बकअप करते करते भी आधा हो जाता है, ठीक है, माहौल में जाओ, उस माहौल में बैठो, अरे ये लोग क्या करते हैं क्या, अरे यार ये तो बड़े आनंद से कर रहा है, ये तो बड़ा खुश होकर कर रहा है, मैं क्यों उसे मुसीबत मानता हूँ, एक भाव में जाओ उस माहौल में, फिर थोड़ा थोड़ा करना शुरू कर दो, चलते जाओ, पहुंच जाओगे वहां। बुद्ध उदाहरण देते थे मास्टर चंदकी राम का, ड्राइंग मास्टर थे, कद अच्छे थे लेकिन संयम नहीं था, संयम नहीं था, जानते नहीं थे, किसी ने गाइड किया नहीं था, उसकी वजह से बीमार बीमार से रहते थे, कभी जुकाम बना रहता था, कभी कुछ कभी कुछ। नहाने गए थे गंगा किनारे बनारस में, चिरंजीव गुरु ने देखा, बहुत अच्छे उस्ताद थे, उनने देखा, ए लड़के इधर आ, देखा इसकी हड्डी अच्छी है, बनावट अच्छी है, क्या करता है साहब, ड्राइंग मास्टर हूँ, कसरत क्यों नहीं करता, अरे साहब कहाँ करूँगा, बनता नहीं है, जरा मैं थक जाता हूँ और करूँगा बस, तो फिर उसकी डाइट कहाँ से खाऊँगा, अरे इंतजाम सब हो जाएगा, वो तू करेगा, करूँगा, ले लिया। तो आप लोगों को पता है रुस्तम हिंद भी जीता, हिंद केसरी भी जीता, पहुंच गया ना, थोड़े से शुरुआत की, जहां से शुरू कर लीजिए। तो अपने अंदर की चेतना को हमें परिष्कृत करना है, परिष्कृत करने का मतलब वो तो है ही ठीक, उसमें कुछ आसपास लिपटा हुआ है जिसको हमने माया कहा है, और उसको धीरे धीरे साफ करें। वो साफ कैसे करें, विधि कहां से मिलेगी, अच्छे साहित्य से या गुरु से। आजकल तो गुरु के नाम पर बुरा नामा ने ढेर लग गए, लाइनें लगी हैं, टीवी पर देखो तो उपदेश हो उपदेश, और उनका जीवन देखो तो हिल जाओ। संसार को मिथ्या कताने वाले बड़े बड़े आप जैसे रईसों से भी ज्यादा सुविधाओं में रहते हैं, उससे कम तो चलेंगे ही नहीं, इतनी व्यवस्था करो तो आएंगे महाराज जी। और फिर सिखाते हैं तो मांगना सिखाते हैं, भगवान से मांग लो, भगवान से मांग लो। गुरुदेव कहते बेटा ये मत कहो, ये गलती मत करो, तुम बेटे को सिखा रहे हो बाप से मांगते रहो जिंदगी भर, अरे बाप चाहता है कि बेटा मेरे आसन पे आके बैठे, मेरी गलती संभाले। ये भी बात सच है कि बेटा मांगता भी है और बाप देता भी है प्रारंभ में किसी, लेकिन हर पिता के मन में रहता है कि बेटा मेरे स्तर पर आया, हो सके तो मुझसे एक कदम आगे जाए, तो वो परमपिता भी चाहता है भाई, आगे कैसे जा सकते हैं, उससे आगे कोई नहीं जा सकता, लेकिन वो सम्मान देता है, जो तपस्या करता है उसको सम्मान देता है, और जो वो कहता है वो मान देता है, हो गया मान लिया ना। उसी के सीरियल में कहा भगवान ने, मैं तीन की बड़ी आदर करता हूं, मैं सबसे साफ वरदान से ऊपर हूं, लेकिन तीन का मैं सम्मान करता हूं,
तपस्वी परमार्थी लोकसेवी और सती नारी इनके में वो जो कहते हैं कर ले। नारद जी ने कह दिया स्वीकार कर लिया, अरे कह दिया स्वीकार कर लिया तो मान देता, अपने से ऊपर मान देने को तैयार बैठा है ना, आओ तो आगे तो बढ़ो। तो भगवान के पास बैठ के भगवान चेतना को परिष्कृत करना है तो उपासना शुरू कर, 10 मिनट करो 15 मिनट करो, लेकिन वो उपासना होनी चाहिए। मांगना है तो अलग मांगना, ये दे दो वो दे दो, उपासना तो इसके लिए। उपासना कहते प्रभु हमने अपने आप को खाली कर दिया, अब जो आप चाहते हो, ये भाव आ गया तो उपासना शुरू हो जाएगी। उसके लिए कोई बहुत क्रिया भी जरूरी नहीं है, अगर सच जाए तो। कबीर तो अपना करघा चलाते चलाते भी झीनी झीनी बीनी चदरिया काहे का ताना काहे का वाना काहे से, है ना। दास कबीर जतनते ओढ़ी जो की था, चादर बुनते हुए भी उपासना कर रहे हैं, कर लेता ना भाई, भाव आए। लेकिन वो धीरे धीरे, पहले खाली होके बैठो। लोग कहते हैं हमारे तो कर्म ही उपासना है, अरे भैया बहुत आगे की चीज है। कोई ऋषि स्तर का व्यक्ति कर्म को उपासना बनाता है, अभी तो हमारे लिए उपासना भी एक काम है। अरे यार ऐसे ही बहुत व्यस्त है, तुमने एक काम और बता दिया, अभी उपासना उपासना नहीं है, अभी उपासना भी एक काम है, हमें काम ऐड हो रहा है। उपासना काम नहीं है, उपासना भूख और नींद की जगह पर है, भोजन और विश्राम की जगह फिट होती है, इससे कम में उपासना नहीं बनती। विश्राम करना काम नहीं है, रिचार्ज होना है। भोजन करना बेकार नहीं है, बॉडी को रिचार्ज करना है, रिबिल्ड करना है। और ईश्वर के पास बैठना भी काम नहीं है, चेतना को ऊर्जित करना है, परिष्कृत करना है, चार गुना काम। जिन आचार्य श्री की बात कर रहे थे, बताया बहने करते हैं, लोग आश्चर्य करते हैं, वो खुद कहते थे बेटा मेरे परोक्ष जीवन की बात तो छोड़ दो, लेकिन प्रत्यक्ष जीवन में ही मैंने 5 जीवन एक साथ जिए हैं। प्रत्यक्ष जीवन के परोक्ष का भी संकेत करूंगा, फिर आप अध्ययन करना लगे तो। उन्होंने कहा मेरी किताब जीवन खड़ी पुस्तक है, एक मैंने जीवन जिया है सदगृहस्थ का, गृहस्थ रहे, गृहस्थ की सारी जिम्मेदारियां पाली, सबका निर्वाह किया, नाते सारे बच्चों का, तो कहते जीवन सफल है। हम सब यही कर रहे हैं, वो जीवन उन्होंने जिया, गृहस्थ को ना नहीं किया। उसके बाद उन्होंने एक साधक का जीवन जिया, इतनी साधना की, उससे इतना उनके पास तब संग्रह है कि शरीर रहते और शरीर छोड़े भी जाने कितना को उपकार हुआ जा रहा है। उन्होंने कहा कि जिंदगी भर आदमी जो बिल्कुल गुफा में बैठ के साधना करे, वो जितनी शक्ति अर्जित कर सकता है उससे ज्यादा मैंने अर्जित की है। और सच साधक का जीवन। तीसरा जीवन विद्वान, इन्हें कहते एनसाइक्लोपीडिया, एनसाइक्लोपीडिया वो थे, मैं तो एनसाइक्लोपीडिया तो के पास चला बैठा हूँ, थोड़ा बहुत आ गया है, थोड़ा सा है ना। मट्टी का ढेला भी अगर गंध के पास बैठ जाता तो उसमें भी गंध आ जाती, ऐसा कुछ है वो। हाँ ये तो है, सौभाग्य मिला उनके पास बैठने का, शारीरिक सेवा से लेके विचार चिंतन योजना बनाने तक कुछ आ जाता है सर, उनको चलता ध्यान साइकोलॉजी कह सकते कहाँ से पढ़ा इतना पता नहीं, कहाँ रहा है समय पता नहीं, लेकिन वो भी किया। चौथा उन्होंने कहा मैंने एक जीवन देखा है लेखक का, जब हमारा वो साहित्य मेला लगता है तो बड़े बड़े विद्वान कि हम सामने देख रहे हैं यार, इतना लिखा और इतना उच्च स्तरीय लिखा, इतना उच्च स्तरीय, एक छोटी सी पुस्तक लो तो लगता है ये जीवन बन गया। हमारे यहाँ दिल्ली में मुखर्जी नगर में वो हब बन गया है जहाँ ये IAS PCS वाले तैयारी करते हैं, वही रहते हैं। हमारा एक है बच्चा प्रोफेसर मुकेश JNU में, तो वो लगाता है, उसने यही क्रम रखा, उन्हीं को प्रभावित किया, और वो एक टेबल लगा के बैठते हैं और एक बोर्ड लिए रहते हैं, पुस्तकें जो रोज हमारा जीवन बदल रही है, बस ये लिए रहता है, पुस्तकें जो रोज हमारा जीवन बदल रही है। और आदमी आता है डिस्कस कर ले जाता, उसका भी जीवन बदल रहा है, इतना उच्च कोटि का साहित्य, इतनी मात्रा में
कैसे लिख दिया, लिखा है सामने। और एक बोले मैंने लोक सेवी का जीवन जिया है, ऋषि का जीवन जिया। स्वतंत्रता संग्राम से लेकर के स्वतंत्रता संग्राम में यूपी का इतिहास पढ़ो, श्री राम मत का एक अलग ही अध्याय मिलेगा। जो पहली मिनिस्ट्री में आए थे उनमें से आधे लोग ऐसे कहते थे, अरे पंडित जी आप क्यों नहीं आ रहे मिनिस्ट्री में, नहीं आना है। वहां से लेकर के और ये काम के लोगों ने जो धर्म प्रचारक का किया है भी लोक सेवा ही है। बोले अपने जीवन काल में सबसे बड़ा संगठन बुद्ध का बना था, ईसा मसीह का बहुत थोड़ा रह गया था, मोहम्मद साहब का भी बना, बाहुल्ला साहब का भी बना, जो कुछ बना होंगे जो हैं धर्म प्रचारक, लेकिन सबसे बड़ा बुद्ध का बना बुद्ध के जीवन काल में। और गुरुदेव ने कहा मेरे जीवन काल में बुद्ध से भी बड़ा संगठन मेरा बन गया धर्म प्रचारक लोक सेवी के। पांच जीवन एक साथ जीने वाली प्रत्यक्ष जीवन है, अभी परोक्ष जीवन की बात ही नहीं करता मैं। परोक्ष जीवन के संकेत करूं तो आश्चर्य होता है, सूक्ष्मीकरण से निकले और लगता था कि अब अमेरिका और रूस टकराएंगे, अब कुछ नहीं है, अब व्यवस्था हो गई है, कोई भी शुद्ध नहीं होगा। जो भविष्य कथन पर नोट कर लिखा है उनका, जो भविष्य कथन पर विश्वास करते नोट कर ले, अब शुद्ध नहीं होगा, थोड़ी झड़पें हो गई, थोड़ी झड़पें और होंगी, अब शुद्ध नहीं हो सकता, मैं कह रहा हूं। और ये बड़ी शक्तियां, बड़ी शक्तियां क्या करेंगी, इनको भी ठीक कर दिया जाएगा। एक जगह बोले तुम अपना काम करो, गौरवा चौक को ठीक करना मेरा काम है। और गौरवा चौक को जहाने कहां से आ गई है, बोलती जहां आयरन कर्टेन की बात होती थी लोहे का पर्दा, वहां उसने ग्लास नोस्ट पारदर्शिता का नारा लगा दिया, पुनर्निर्माण परिस्त्रोय का नारा लगा दिया, पॉलिटिकली चला गया लेकिन नोबेल प्राइज ले गया। फिर लगा कि अमेरिका हावी होगा, रूस बैठ गया है, तो उन्हें क्या समझते हैं ये तो बड़ी शक्तियां, क्या कहें इनको भी टक्कर मारी जा सकती। भाषण दे रहे थे चलते चलते रुक गया, ये आज बाबा क्या है, इनको भी टक्कर मारो। अगले दिनों देख ली टक्कर, रूस को टक्कर लगी, वो बिखर गया, बन गया। और अमेरिका कह रहा था मैं स्टार वार प्रोग्राम नहीं छोड़ूंगा, उसके लिए चैलेंजर्स भेज रहा था। वो राष्ट्र ऋषि चेतना कैसे काम करती है, वो राष्ट्र जिसने पहले प्रयास में मानव सहित यान चंद्रमा को उतार दिया, उसके चैलेंजर्स दो चैलेंजर रास्ते ही में जल गए, ये भी टक्कर। और गुरुदेव ने एक शब्द यही बोल दिया था और वही एक तीन महीने में घट गई वो घटना। उन्हें कहा ये क्या ताकतवर लोग क्या करेंगे, ये वैज्ञानिकों के नाम पे कूदते हैं, वैज्ञानिक ही ना कर देंगे तो ये क्या करेंगे। ये उन्होंने कहा तीन महीने के अंदर अमेरिका के 900 कुछ वैज्ञानिकों, एक लगभग 1000 वैज्ञानिकों ने कह दिया हम स्टार वार प्रोग्रामों का बाइकॉट कर देंगे। ये लगा कि अब इन पर पॉलिटिकल प्रेशर आएगा, पॉलिटिकल प्रेशर आया, इसके पहले सारे दुनिया के 10,000 वैज्ञानिकों का समर्थन पहुंच गया, यू आर राइट, वी आर विद यू, हिलना मत। अमेरिका चुप हो गया, अपने मौज में। ऋषि चेतना ऐसे काम करती है, उन्हें कहा परोक्ष की बात मैं नहीं कह रहा हूं, मैं तो प्रत्यक्ष की बात करता हूं, उसी को देखो। तो मैंने कहा ऐसे व्यक्ति ने इस योजना को उठाया है, योजना भगवान की है। वो कहते मेरी योजना नहीं है, मुझे इसे लॉन्च करने के लिए भेजा गया है, ऑफकोर्स विद ऑल दी पावर्स। लॉन्च करने को भेजा तो अधिकार देके भेजा जाता है, मैं कह रहा हूं ऐसा होगा। राजनीति में भी अच्छे लोग आएंगे, कहने लगे, लिखा हुआ है, रिकॉर्ड भी है, राजनीति में भी अच्छे लोग आएंगे। कैसे आ जाएंगे, मैं कह रहा हूं ना आ जाएंगे, और ऐसे आ जाएंगे कि ये नहीं कहना पड़ेगा कि पटेल होते तो अच्छा होता और राजेंद्र बाबू होते तो अच्छा होता। उभर रहे धीरे धीरे, कुछ रास्ते में है कुछ आए, तो वो तो वहां से डालता है ना। यहां जैसे वो मौसम देखने वाला कह रहा है कि यहाँ लो प्रेशर बेल्ट पड़ रहा है, अब यहाँ बारिश होगी, यहाँ सूखा पड़ेगा, यहाँ ओले पड़ सकती है, वो तो देख लिया वहां से चल पड़ा है काम। इस लेवल का संकेत 400 साल पहले से नॉस्ट्रैडमस के समय से हो रहे थे, फिर स्पष्ट किया विवेकानंद जी ने किया, अरविंद जी ने बहुत स्पष्ट कहा, पढ़ लीजिएगा। उन्होंने कह दिया वो भावक मुहूर्त आ गया है, वो महाभागवत मुहूर्त, कौन सा भागवत मुहूर्त। उन्होंने लिखा है कि भारत को चूंकि विश्वगुरु बनाने के हिसाब से ही निर्मित किया गया है, तो करेगा, ये बीच में क्या हो गया। तो हम कहते हैं ये फंस गया जो कुछ भी है, लेकिन उन्होंने कहा
भारत की आध्यात्मिक चेतना को कुछ दिनों के लिए सुप्त अवस्था में डाल दिया गया है। सो जा, चुप रहे। क्यों? क्योंकि पदार्थ विज्ञान को विकसित होने का मौका देना था। जब चेतना विज्ञान को महत्व देता है, क्या बात भाई? हेलो, लाइट पावर बैटरी बैकअप नहीं रखा, मैं थोड़ा यहाँ वॉल्यूम बढ़ा देता हूँ, आवाज पहुंच रही है ना? हाँ, चालू रखते बात, जब वो आ जाएगा तो इधर वॉल्यूम कम कर दूंगा, ठीक है? तो गुरुदेव ने ये कहा कि चेतना को, उन्हें श्री अरविंद ने कहा कि भागवत मुहूर्त आ गया, भारत की चेतना को सुप्त अवस्था में डाल दिया गया था सिर्फ इसलिए कि पदार्थ विज्ञान को बढ़ना था। चेतना को महत्व देने वाला पदार्थ को महत्व नहीं देता तो पदार्थ विज्ञान विकसित नहीं होगा। अब महत्व दिया तो देखिए, पूरी दुनिया एक साथ आ गई है, जुड़ी हुई महसूस हो रही है। ये सब पदार्थ विज्ञान की बात है। क्यों सर, शायद से बात करो, पहले बेटी की खबर अगर राजा को ही बुलाना है तो दूध भेजता था, देख क्या बेटी कैसी है, अब तो चाय जा उठाए, हाँ बिटिया क्या कर रही हो, सुनने के मम्मी संतोष नहीं हो रहा है, प्लीज नेट ऑन करो, वीडियो कॉल करेंगे, हाँ वीडियो कॉल करेंगे। जरा से ये पदार्थ विज्ञान से ही हुआ ना, दूरदर्शन की शक्ति व्यास जी ने दे दी थी संजय को, आज तो हमें विज्ञान ने सबको दूरदर्शन की शक्ति दे दी है। अभी संसद में क्या हो रहा है, अभी खेल के मैदान में क्या हो, देख लो ना भाई, यहीं बैठ करके, ये पदार्थ विज्ञान ने दिया। तो पदार्थ का विकास बुरा नहीं है, गलत ये है कि पदार्थ को विकसित कर दें और इतना कर दें कि वो हमारे कंट्रोल के बाहर हो जाए। तो जितना पदार्थ को विकसित करना उतना चेतना को भी विकसित करना है, वो हम भूल गए। तो अब उन्होंने कहा ये सुप्त अवस्था में डाल दिया गया था भारत की चेतना को, अब फिर भागवत मुहूर्त उसको उठाने का मुहूर्त आ गया है, अब जगाओ। प्रक्रम हो गया, रामकृष्ण परमहंस ने किया, विवेकानंद ने किया, अरविंद ने किया, और जो योजना बताई थी कि फिर से भारत को विश्वगुरु बनना है और फिर से विश्व बंधुत्व तक पहुंचना है, क्योंकि विज्ञान ने दूरियां कम कर दी, बाहर की दूरियां, लेकिन मन की दूरियां तो अध्यात्म ही दूर कर। अगर बाहर की दूरियां घट गई और मन की दूरियां नहीं घटी तो झगड़े बढ़ जाएंगे। तो अब ये हमारे इसमें आ गए, उन्होंने कहा वो भारत मुहूर्त आ गया। वो क्या है, पंडित श्रीराम शर्मा आचार्य ने, जिन्हें हम ऋषि कहते हैं, उन्होंने योजना लिख दी भगवान की, ये है भगवान की योजना, पॉइंट्स वाइज देख लीजिएगा, यू निर्माण सबके लिए है, ऑल आर इन्वाइटेड टू हैव शेयर इन इट, सबको सहभागिता के लिए, भगवान के साथ साझेदारी के लिए आमंत्रित किया गया है। अब चाहो तो कर लो साझेदारी, ना चाहो तो मत करना, ये तुम्हारी बात। लेकिन दुनिया में जितनी साझेदारियां होती हैं, भगवान से अच्छी साझेदारी कहीं नहीं होती। चाहे जलाराम बापा को देख लो, चाहे कबीर को देख लो, चाहे रामकृष्ण परमहंस को देख लो, ये ऊंचाई भगवान की साझेदारी से मिली थी उन्हें। चाहे मोहम्मद साहब को देख लो, चाहे ईसा मसीह को देख लो, चाहे ऋषियों को देख लो, भगवान की साझेदारी से सर्वोच्च ऊंचाइयों पर पहुंचे। सांसारिक कुछ घटा नहीं, संसार में जो था वो अनुशासन में आ गया। राजा जनक भी ऋषि है और लंगोटी बेरा रहने वाला शुभदेव भी ऋषि है, वो उनसे सत्संग करते, वो उनसे सत्संग करते, कोई रुकावट नहीं है, ना संपन्न के लिए ना गरीब के लिए, जो जहां से है वो सीधा पहुंचेगा। सूरज की दूरी सबसे बराबर है, जो खुले में आएगा सूरज का लाभ उठाएगा। तो गुरुदेव ने उस योजना को रख दिया। भगवान की योजना क्या है, भगवान की योजना है मनुष्य मात्र के लिए उज्जवल भविष्य का निर्माण, मनुष्य मात्र के लिए, कोई जाति का कोई नहीं। तो निवेदन कर रहा था, गुरुदेव ने कहा भगवान की योजना है मनुष्य मात्र के लिए उज्जवल भविष्य। मनुष्य ने तो ताना बाना विनाश का बुन लिया है, संभावना हर तरह की,
बढ़ते हुए अपराध, बढ़ती हुई जनसंख्या, बढ़ता हुआ पॉल्यूशन सब विनाश की ओर जा रहा है, पर वो हमने किया। लेकिन भगवान को विनाश मंजूर नहीं है। इनका सबका उपचार किया जाएगा, किनके द्वारा किया जाएगा, जो उसके साथ साझेदार हो जाएगा। मनुष्य ने ही गड़बड़ किया, मनुष्य ठीक करा दे, तो भगवान के साथ साझेदारी। ये गुरुदेव ने कहा क्या है, अरे भाई धरती में स्वर्ग हो जाए, आ तो जाएगा, लेकिन स्वर्ग देवताओं के लिए आता है। तुम अपने अंदर यू दैट बिल्ट इन एवरी पोटेंशियल, एवरी इंडिविजुअल इज पोटेंशियली डिवाइन। हर व्यक्ति के अंदर देवत्व है, उभारो उसको। शैतान को उभारोगे तो शैतान उभरे आएगा, और देवता को उभारोगे तो देवता उभरे आएगा। वहीं से रत्नाकर उभरता है, और वहीं से वाल्मीकि उभरता है, वहीं से अंगुलीमाल उभरता है, वहीं से बौद्ध भिक्षु बन जाता है, वहीं से हो जाता है। तो उन्होंने कहा, भगवान का है, मनुष्य में देवत्व का उदय तो धरती पर स्वर्ग का अभाव। तुम अपने अंदर देवत्व का विकास करने का शुरू कर लो, स्वर्ग वो भेज। आप बड़े बड़े व्यवसायी बैठे हैं, ये माताएं बैठी हैं, बच्चा कहते हैं हमें ये कर दो, हमें एक दुकान लगवा दो, पिताजी लगवा देंगे। तू संभाल ले लायक भैया, तू दुकान बना नहीं सकता, तू फैक्ट्री लगा नहीं सकता, वो हम लगा देंगे, लेकिन तू कम से कम संभालने लायक तो हो जा। भगवान भी चाहता है कि हम तुम्हें स्वर्ग बना बनाया दे देंगे, अवतरण हो जाएगा, स्वर्ग का अवतरण कर देगा, लेकिन तुम उसे मेंटेन तो करो। एक बार हमसे पूछ रहे कबीर से स्वर्ग कैसा होगा, समझाने के ढंग कबीर से स्वर्ग कैसा होता है। हमें साहब गए तो होंगे, अभी तो याद नहीं आ रहा, सुना है वहां जो चाहो मिल जाता है। बोले हाँ ठीक कहते हो, ये 5-star होटल में भी मिल जाता है। हमने कहा साहब वहां तो बड़ी बड़ी रकम लगती है। बोले चलो रकम हम चुका देंगे, ये बताओ भेजोगे किसको। एक बढ़िया आपने सूट ले लिया 5-star होटल का, और एक अनगढ़ को वहां बिठा दिया, ये क्या जहां ये करता है, और वो घूम के खाता पिच पिच करता है, क्या हाल होगा। 5-star होटल कुछ घंटे में फुटपाथ बन जाए तो क्या करें। अगर 5-star को 5-star रखना है तो या तो उस व्यक्ति को बाहर करो, या तो व्यक्ति को अपनी खराब आदतें बाहर करे, और कहीं समझौता है। तो अगर धरती पे स्वर्ग लाना है तो या तो मनुष्य को बाहर करो, या तो मनुष्य की खराब आदतें बाहर करो। बस देवत्व अगर आ गया तो स्वर्ग बना बनाया दे देगा, दुकान बनी बनाई दे देगा, पिता फैक्ट्री बनी बनाई दे देगा, तू बैठ जा चला, अब इतना तू कर ले। तो अब इसको चलाना कैसे सिखाएं, आप सब जानते हैं, हम भी आप करते हैं, भगवान भी करते हैं। जिसको चलाना सिखाते हैं उसको बनाने में अपने साथ कर, चल मेरे साथ चल, मुझे कुछ नहीं, तू चल तो मेरे साथ। और आप बना रहे हो वो देख रहा है, आपका साथ देते देते वो बनाना तो नहीं सीखा लेकिन चलाना सीख जाए। भगवान भी कह रहा है कि चल तू बनाने में हमारी साझेदारी कर ले। क्या बनाए, अच्छा स्वभाव बना, अपनी कोई दोष हो तो उसको हटा, अच्छा पति बन, अच्छी पत्नी बन, अच्छा भाई बन, अच्छी बहन बन, अच्छा पड़ोसी बन, अच्छा समाज सेवक बन, बन अच्छा तो बन, अपना बना आप मेरे साथ साझेदारी हो। तू दुनिया को नहीं बदल सकता, लेकिन जब तुमने बदलने की इच्छा के व्यक्ति खड़े कर दिए, दुनिया में बदल दूंगा, मेंटेन तुम कर लिया साझेदारी, है ना। पिता ने कहा बना बना के मैं दे दूंगा, बना मेंटेन तू कर लेना। भगवान भी कह रहा कैसे सीखे, तुम्हारे साथ निर्माण में सहयोग दे दो, करो जैसे बने। मम्मी हम भी बनाएंगे बेटा, हाँ ले आटा मैंने गूंदिया, तू लोई तोड़, कुल्लोई तोड़ के, अच्छा अच्छा तू छोटी हाँसे हाँसे छोड़ा, बस हमें दे दे, थोड़ी थोड़ी खुशियाँ बढ़ाई, फिर उसने बढ़ा दिया रोटी, कर तो थोड़ा सा, अच्छा तू ऐसा कर, बस धीरे धीरे करते करते गलत हो गया कोई बात नहीं, उसने टेढ़ा हो गया, हाँ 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 ठीक है दूसरी बना, उसका उत्साह गिराते नहीं है, फिर से उसे कोई बना बढ़ा ले, फिर कर। बच्चा गलत कर रहा है तो हतोत्साहित नहीं करते, फिर कर रिपीट, बस ये बहुत आसान, लेकिन करें कब, करें कब, इसी जीवन में करें कब, इसी जीवन में। समय की बड़ी कमी है,
क्यों सर? समय की बड़ी कमी है, यही मत कहना प्लीज। आपके जो सबसे संपन्न बैठे हों और यहाँ एक सबसे बेकार आदमी बैठा, मैं इतना मेहनत करता हूँ, मेरी इतनी बड़ी फैक्ट्री है, इसके भगवान 24 घंटे में से इसको 20 घंटे कर दो, इसके 4 घंटे हमें दे दो, इज इट पॉसिबल? वो रोज सबको देता है बिना किसी अंतर के 24 घंटे देता है कि नहीं? फूहर को भी और योगी को भी, और तुम कहते समय कम। अकल आगे पीछे हो सकती है, स्वास्थ्य आगे पीछे हो सकता है, पैसा आगे पीछे हो सकता है, लेकिन समय को तो वो रोज 24 घंटे सबको दे रहा है, दे रहा है कि नहीं? फिर क्यों कहते समय कम? अकल कम है कह दो, अभ्यास कम है कह दो, पैसा कम है कह दो, समय कम है क्यों कहते हो? वो तो उसका दिया है। और एक मजेदार, बुरा मत मानना, ये भी आप उससे कहते हो जिसने समय दिया है। क्यों सर? व्हाट्सएप वाले को नहीं कहते कि हमें समय कम है, गप वाले को नहीं कहते, क्लब वाले को नहीं कहते उसने समय दिया नहीं है आपको, क्लब वाले को नहीं कहते मेरे पास समय कम है, और जिसने समय दिया उसी से कहते समय कम है। ये गलती मत करना, गलती किया। लोग कहते हमारे पास वक्त कम है, बोले भगवान कह रहा है कि वक्त दे दो जिसने दिया है, और आप कहते वक्त कम है तो वही कम वक्त, ये बड़ा कम वक्त। गाली है, भगवान ने सबको बराबर वक्त दिया है, और भगवान से कहते मेरे पास वक्त नहीं, बस यही कम वक्त है। आप भगवान के दिए हुए समय में से, ऋषि कहता है एक घंटा भगवान का, भगवान जी आपने हमें 24 घंटे दिए थे, लेकिन क्या करें 6-7 घंटे तो सोने में लग जाते हैं, कोई बात नहीं, तो हमें दिया है तो विश्राम की जरूरत है, और 8 घंटे हमारे व्यवसाय में लग, कोई बात नहीं, मान, और 2 घंटे हमारे अपने दिनचर्या में, कोई बात नहीं, वो भी दिया। 8 और 8 16 और 2 18, 2 और अपनी तरफ से ले लेंगे 20, 4 घंटे बच जाएंगे। तो मैं कह रहा था कि भगवान सबको बराबरी से 24 घंटे दिए हैं, बुरा मत मानना। एक गृहिणी जो कुशल नहीं होती, जिसे फूहड़ कहते हैं, सवेरे से झाड़ू पोंछा खाना बनाना इसी में कहती है कि हाय राम मरे जाते हैं। और एक है वो नौकरी भी कर लेती है, घर का भी काम कर लेती है, और फिर और पहुंच जाती है किसी के में समाज सेवा के काम में, वो भी कहती है। समय तो वही है, समय को इस्तेमाल करने का कौशल सीख लो तो वही समय बड़ा हो जाएगा, जैसे आचार्य जी का हो गया, जैसे गांधी जी का हो गया। गांधी फिल्म देखी हो तो उसमें बड़ा अच्छा सा कवर हुआ है, गांधी जी ने कहा था इस बकरी को चोट लगी, इसको मिट्टी की, प्राकृतिक चिकित्सा के भी विशेषज्ञ, इसको मिट्टी की पिट्टी लगा दो। अब वो नेहरू जी बैठे हैं, पटेल बैठे हैं, सब वो अपने मौलाना आजाद बैठे हैं, राजेंद्र बाबू, डिस्कशन चल रहा है, गांधी जी के पास सामान्य बात तो नहीं होगी, राष्ट्रीय का डिस्कशन चल रहा है। और वो लड़का आता है, बापू आपने कहा था इसको मिट्टी की पट्टी रख देना, कोई साथ नहीं दे रहा, अच्छा बेटा तू चल मिट्टी बना, मैं आ रहा हूं। उनके पास समय की कमी है, उन्हें हाँ अच्छा ये बात कहिए, आप लोग डिस्कस करिए मैं आता हूँ। वो गए 10 मिनट में पट्टी लगा के फिर आ गए। गांधी जी को बकरी को मिट्टी की पट्टी लगाने का समय मिल जाता है, वो हमें अपनी सेहत को ठीक रखने का समय नहीं, हमें अपने बाप के पास बैठने का समय नहीं मिलता, ये क्या बात है यार, इतने कमजोर नहीं है, प्लीज अपने साथ इतना अन्याय मत करें। और फिर जब आप बैठेंगे तो आपके अंदर कुछ अच्छा करने की उमंग आएगी, वो देगा। अब क्या करें, तो जिनको आप श्रद्धा से देखते उनका साहित्य पढ़िए, आपको विचार मिल जाएगा ऐसे में यूं किया जाए, उस साहित्य को पढ़िए। और अगर ये लगे कि इनकी बात पुरानी हो गई तो वो विषय आचार्य श्री राम शर्मा का पढ़ लीजिएगा, लेटेस्ट मिल जाएगा आपको, ये आपकी मर्जी है। आप बाबा राघवदास को पढ़ लीजिए, आप फलाने को पढ़िए, आप विनोबा को पढ़िए, आप विवेकानंद को पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं, आप निकाल लीजिए। और नहीं निकल रहा है तो उसी विषय को आचार्य श्रीराम को देखिए, उन्हें लेटेस्ट उदाहरण देख लीजिए। आपकी सेवा के लिए भगवान ने व्यवस्था बनाई है, संतों को इसीलिए भेजता है, वो श्रृंखला है, वो आप स्वाध्याय कर लीजिए, उपासना के लिए वक्त निकालिए, स्वाध्याय करेंगे तो फिर आपको लगेगा हाँ ये तो हो सकता है, उसको आप करेंगे तो वो आपकी साधना बन जाएगी।
फिर एक बात और आपके सामने आई कि यार ये सब करना है, इतना समय निकालना है, तो अपने अंदर की मन को, इंद्रियों को काबू में रखना है, तो संयम आप सीख जाएंगे, आपके भीतर की भूख सिखा देगी आपको, आपके भीतर की भूख सिखा देगी आपको संयम, जैसे हमारे माता जी को सिखा दिया। बच्ची सबसे चोट वाली, सबसे लाडली, सबसे नखरे करने वाली, और आज शादी हो गई और कल उसने स्वभाव बदल दिया, कभी शिकायत नहीं करती, मेरी आदत नहीं रही, और प्रकृति मदद करती है। 18 साल की, 20 साल की, 24 साल की हो गई, 25 साल की हो गई, खूब अच्छा खा रही थी, कभी दूध नहीं उतरा, और आज बच्चा पैदा होगा और 3 घंटे में दूध आ गया, प्रकृति मदद करती, जो जिम्मेदारी देती है उसकी शक्ति देती है, और जिम्मेदारी उसे त्याग करवा लेती है, बच्चे को सवेरे उठाएगी भी वो वही करेगी, उबती नहीं है, अरे साहब कहाँ सुगढ़ माँ और कहाँ ये अनगढ़ बच्चा, कहीं भी छींछी करता है, और तो करेगा, और माँ को कभी शिकायत नहीं होती, क्योंकि मानती ही है मेरी जिम्मेदारी है। जिम्मेदारी का भाव आपको बड़ी शक्ति देता है। हमें अपने लक्ष्य पर पहुंचना है तो हम इसको काबू करेंगे और कर लेते हैं। फिर आपको जहां लगा कि हमें अपने पिता के पास बैठ करके अपने को समर्थ बनाना है, तो आपको लगने लगेगा ये इंद्रियों की क्या मिसाल, चल आप कमांड करेंगे वो मानेंगे, बीच में समझौता हो जाता है, भाई खाना तो खाना है पेट के हिसाब से जिसमें एनर्जी मिले, लेकिन जीभ के द्वारा ही जाना है, तो कोई बात नहीं है, थोड़ा सा चटनी रख लो, है आपके यहाँ जो मसाला बता ना चाट मसाला, थोड़ा सा वो डाल लो, लेकिन खाना पेट के हिसाब से कहो कि हजम तो पेट ही करता है ना, जीभ के थ्रू जाता है ना, उतना जीभ के लिए उतना दे दो भाई, कोई बात नहीं, समझौते में कोई बुराई नहीं है, इतनी अति मत कर दो कि पचाने वाला रोने लगे, इतनी अति मत करो, बस हो जाएगा काम। तो मैं निवेदन कर रहा था, गुरुदेव ने कहा कि चेतना के परिष्कार का है और हम में से हर भारतीय को करना है, और फिर हमें सारी दुनिया को सिखाना है, साधन बहुत है, साधन बहुत है, लेकिन ये अकल नहीं आ रही इनका इस्तेमाल कहाँ कर, साधन बहुत हैं, अब लग रहा है कि क्या करें इसका। गुरुदेव ने कहा अभी जब विचार बढ़ेगा तो धन से सबसे ज्यादा निरर्थक दिखेगा, क्यों साहब, पैसा ना खाने का ना बोने का, करें क्या, जरूरत पूरी हो रही है, अब क्या करें इसका, तो दो ही रास्ते हैं, पैसा शक्ति है रुकता नहीं है, अगर आपके पास अतिरिक्त पैसा है तो उसे आप परमार्थ में लगा दीजिए, नहीं तो व्यसन वो बन जाएगा, आपसे पूछेगा नहीं। अगर पानी तो बरसना है, अगर उसे चैनलाइज नहीं कर दिया तो बाढ़ तो आनी है, फिर बात पक्की है, पानी तो बरस रहा है, उसको चैनलाइज करिए आप तो जाएगा, बेड़ों में जाएगा, साल भर आपके खेतों को सींचेगा, साल भर आपके सरोवरों को भर के रखेगा, लेकिन आपको चैनलाइज करना नहीं आता है तो मुसीबत कर देगा, बस यही है, प्राप्त करेंगे। तो गुरुदेव ने ये युग निर्माण योजना है, भगवान की योजना है, और गुरुदेव ऐसे पहले संत हैं जिसने हर व्यक्ति को भगवान के साथ साझेदारी का आमंत्रण दिया है, और सिखा भी रहे हैं, हमारी जिम्मेदारी, कोई दिक्कत नहीं है। आपने सुना होगा कभी चले जाना मिलिट्री एकेडमी में, जो सीनियर सेकंड लेफ्टिनेंट बनते हैं उनको परेड कराते हैं हवलदार लेवल के लोग, और उन पर रहम भी नहीं करते हैं, पनिशमेंट भी देते हैं, जानते हैं करिए ऑफिसर बन जाएगा, लेकिन अपने कर्तव्य पर दृढ़ होते हैं, और वो हवलदार सेकंड लेफ्टिनेंट बना देता है और जनरल बनने का रास्ता खोल देता है, कौन वो हवलदार। तो अगर आपको सीखना है तो आप कम जानकार से भी सीख लोगे, और नहीं सीखना है तो मूर्ख हृदय न चेत जो गुरु मिले विरंज संग, तो ब्रह्मा भी आ जाए तो भी सीख, तो ये हमें करना है, बस यही है गुरुदेव की युग निर्माण योजना। हर व्यक्ति के अंदर देवत्व का उदय हो इसकी साधना करो, भगवान ने आपके अंदर पोटेंशियल दिए हैं और आप कोशिश करोगे तो वो शक्ति भी देगा, ये बात बिल्कुल पक्की है, चाहे भगवान हो चाहे गुरुदेव को, ये लोग बैठे हुए हैं जो काम कर रहे। अश्विन भाई कहाँ तक पढ़े हो, कक्षा 9 तक पढ़े हैं, वहां का नैर शक्तिपीठ मल्टी शिखर वाला बना है,
और वहां 40% गोरा मुसलमान रहते हैं, एक एक इनके सहयोग में खड़ा रहता है, ये शक्ति कहां से आई? ऋषि ने कहा इनने हिम्मत की और काम चल पड़ा। हमें ऐसे ऐसे लोग मिले हैं, बड़े बड़े प्रोफेसर, बड़े बड़े वो, समय तो हो रहा है एक वीसी का अनुभव सुना देता। मैं रीवा गया, वहां नए वीसी साहब आए हैं, उनका रुचि है तो हमने बुला लिया, प्रवचन के समय बताया नहीं, दूसरे दिन गोष्ठी थे, वो आके गोष्ठी में बैठ गए, था लगा गुरुदेव से, हमने बुलाया तो पास में बिठा लिया, तो उनसे कहा अपनी बात कही कार्यकर्ताओं से, उनसे कहा आप भी कुछ कहो, अरे बोले यहाँ तो आप देवता तो लोग ही बोल सकते, मैं क्या बोलूँ, फिर अपना कुछ बोलना नहीं। फिर बोले अब मैं बोल तो रहा हूँ लेकिन यहाँ तो आप देवता तो लोग बोल सकते हो, लगा शिष्टाचार में बोल रहे हैं, फिर बोले आपको लग रहा मैं शिष्टाचार में बोल रहा हूँ, नहीं मैं अपनी अनुभूति बोल रहा हूँ। उन्होंने एक सुनाया, वो BHU में हेड ऑफ द डिपार्टमेंट साइंस के थे, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय हेड ऑफ डिपार्टमेंट साइंस सेक्रेटरी, और उसका एक फोर्थ क्लास एम्प्लॉई था, वो गुरुदेव से जुड़ा था। अब ये कहते देर तक रुके तो वो देर तक रुके, सवेरे तक आ जाए, वो कभी कोई शिकायत नहीं, कभी कोई एडवांटेज लेने की कोशिश नहीं करे, वो कभी आ जाए, यज्ञ में गए थे आपके लिए प्रसाद लाया, और साहब ये पुस्तक बड़ी अच्छी जगह देख लीजिएगा। मैंने कहा ये आदमी, मैं हेड ऑफ द डिपार्टमेंट, ये फोर्थ क्लास एम्प्लॉई, ये मुझसे कुछ मांगता नहीं, मुझे देने के लिए कुछ सोचता रहता है, इसमें ये देवत्व कहाँ से आ गया? वहां मुझे ये ऐसे कोई सोच से जुड़ा है जो अंदर देवता को जगह देता है, वो मैंने आचार्य को पढ़ा, इसलिए मैं कहता हूँ देवता तो दिखने में वो छोटा दिखता है लेकिन प्रभाव है उसका हर लेवल से। और गुरुदेव ने ये कहा है कि वो जब करते उन्हें सूक्ष्म, उन्हें एक प्रवाह पैदा कर दिया है, जैसे कहते ट्रांसमिशन, अब इसमें हो गया तो ट्रांसमिशन शुरू हो गया, जो जहां चाहेगा वहां उसको प्रेरणा और शक्ति का प्रवाह मिल जाएगा, ये हम गारंटी से कह सकते हैं, करके देख लेना। एक आदर्श पकड़ना, आचार्य की जय मत बोलना, गायत्री माता की जय मत बोलना, लेकिन एक अच्छा आदर्श पकड़ लेना, उसको निभाने के लिए अपने को तैयार करना और लग जाना, फिर देखो कैसे विचार आते हो, कैसे शक्ति आती है। आपको सबको मुबारक हो, बस यही बात कह रहा था।